ऑलमोस्ट 12,000 साल के बाद अफार रीजन जो कि इथोपिया में सिचुएटेड है, हेली गुबी वॉल्केनो जो कि एक शील्ड वॉल्केनो है, उसमें एक वॉल्केनिक इरप्शन हुआ है। अफार रीजन ये एक रिफ्ट वैली है। रिफ्ट वैली बनती है जहां पे टेक्टोनिक मूवमेंट की वजह से दो पैरेलल प्लेट्स अपार्ट पुल होती हैं और एक बीच में फॉल्ट लाइन क्रिएट होती है, जिसके एशेस अप टू 14 किलोमीटर अपर ट्रोपोस्फेयर एटमॉस्फेयर में जाकर स्प्रेड हो चुके हैं। ये विंड के इन्फ्लुएंस से 4000 किलोमीटर दूर इंडिया तक पहुंच चुके हैं। रिसेंटली दिल्ली में इसके ट्रेसेस मिले हैं।